हेलो फ्रेंड्स मु बिभू आपण मानकु स्वागत करुच्ची मो चैनल जीएस बाई बिभू को। तो फ्रेंड्स आज इंडियन पॉलिटी रो क्लास नंबर 7 व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स इज नॉट कवर्ड अंडर 6th शेड्यूल। भारत रो संविधान जो 6th शेड्यूल अछि ता धरे को स्टेटा आसु नाही कोंतु को स्टेटा आसुनी को स्टेटा आसुनी ना मणिपुर आसुनी को स्टेट आसुनी मणिपुर। द आइडियल ऑफ वेलफेयर स्टेट इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एनश्रिंड इन इट्स कौटी एनश्रिंड होगी अच्छी कहतु आइडियल ऑफ वेलफेयर ऑफ स्टेट भारत संविधान ने कौटी अच्छी कहतु को पार्ट रे अच्छी को पार्ट रे ना डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी रे अच्छी। द राइट टू एजुकेशन वाज एडेड टू द फंडामेंटल राइट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया थ्रू द को अमेंडमेंट एक्ट द्वारा। राइट टू एजुकेशन टा कौन ना फंडामेंटल राइट्स से कौन ऐड करा जाइछि भारत संविधान ने को अमेंडमेंट एक्ट द्वारा। को अमेंडमेंट एक्ट ना 86th अमेंडमेंट एक्ट 2002 को अमेंडमेंट एक्ट द्वारा 86th अमेंडमेंट एक्ट 2002 द्वारा। टू अपहोल्ड एंड प्रोटेक्ट द सोवर्जिनिटी यूनिटी एंड इंटरजिटी ऑफ इंडिया इज ए प्रोविजन मेड इन द कोठी अछि कोंतु भारतर सोवर्जिनिटी यूनिटी और इंटरजिटी को रक्षा करवा कौटी अच्छी कहतु को पार्ट रे अच्छी सेटा को पार्ट रे अच्छी ना फंडामेंटल ड्यूटीज रे अच्छी को पार्ट रे अच्छी सेटा फंडामेंटल ड्यूटीज रे। इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी इज इंक्लूडेड इन द कौटी अच्छी कहतु प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी कौटी अच्छी कहतु कौटी अच्छी ना डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी रे अछि को पार्ट रे अछि डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी रे। आउ आर आर्टिकल केते ए जो इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी तार आर्टिकल केते कोंतु आर्टिकल केते ना आर्टिकल 51 मन रखि दिबे आर्टिकल 51 व्हिच इज नॉट ए फंडामेंटल ड्यूटी यांका भितरु कोउटा गोटे फंडामेंटल ड्यूटी नुह कोंतु यांका भितरु कोउटा गोटे फंडामेंटल ड्यूटी नुह कोउटा नुह ना टू रेंडर कंपलसरी मिलिटरी सर्विस कोटा गोटे फंडामेंटल ड्यूटी नुह टू रेंडर कंपलसरी मिलिटरी सर्विस। व्हिच आर्टिकल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एम्पावर्स द पार्लियामेंट टू रेगुलेट राइट ऑफ सिटीजनशिप ये जो राइट ऑफ सिटीजनशिप ताकू रेगुलेट करि परियो पार्लियामेंट को आर्टिकल द्वारा को आर्टिकल सेटा मेंशन हेकि अछि कोंतु को आर्टिकल ना आर्टिकल 11 रे को आर्टिकल आर्टिकल 11। The phrase equality before law of Indian constitution has been borrowed from which country को कंट्री रू आको अणा हिची कोंतु इक्वालिटी बिफोर लॉ टा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अछि तो एटा को कंट्री रू अणा जाईछि एटा समस्त कर परिबे को कंट्री रू अणा जाईछि ना ब्रिटेन रू अणा जाईछि को कंट्री रू ब्रिटेन रू। व्हिच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कैन द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द मेंबर्स ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस बी स्पेशली रेस्ट्रिक्टेड आर्म फोर्सेस स्पेशली रेस्ट्रिक्टेड को आर्टिकल माध्यम रे कोंतु को आर्टिकल द्वारा कोंतु को आर्टिकल आर्टिकल 33 को आर्टिकल 33 अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजियन इज नॉट सब्जेक्टेड टू ये जो राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजियन काहा को कोडा को इंडिकेट करू नाही कोडा करू नहीं कहतु कोडा को ना ह्यूमानिज्म को कोडा को ना ह्यूमानिज्म को। व्हिच फंडामेंटल फॉर द गवर्नेंस ऑफ द कंट्री अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कोडा गोटे फंडामेंटल फॉर द गवर्नेंस ऑफ द कंट्री कहतु कोडा ना डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी कोडा डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी याको आपण डीपीएससी मन रखि देबे डीपीएसपी एनी मन रखिए शॉर्टकट रे। प्रोविजन्स ऑफ सिटीजनशिप इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बिकेम एप्लीकेबल इन केबे एप्लीकेबल करा जायतिला ए जो सिटीजनशिप रो प्रोविजन को केबे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एप्लीकेबल करा जायतिला कोंतु को वर्ष ना 1949 को वर्ष 1949 आ गोटे डेट मन रखिए 26 नवंबर 1949। Which one of the following is not correctly match यांका भितर कोडा मैच करू नाही
भलसे पढ़ु तापर आंसर दिंतु कौटे मैच करूना ना आर्टिकल 48 सेपरेशन ऑफ जुडिशियरी फ्रॉम एग्जीक्यूटिव यहाँ ही मैच करूना आर्टिकल 48 सेपरेशन ऑफ जुडिशियरी फ्रॉम एग्जीक्यूटिव नुह ताले आर्टिकल 48 कौन ताले आर्टिकल 48 ताले कौन कहतु आर्टिकल 48 कौन ना ऑर्गेनाइज एग्रीकल्चर एंड एनिमल हजबेंडरी एग्रीकल्चर एंड एनिमल हजबेंडरी लिखि दिंतु आपण एनिमल हजबेंडरी आर्टिकल 48 टा ना आपको आपण आउ गोटे ना भी जानते कौन कहती ना बैनिंग एनिमल स्लॉटरिंग को कौन ना बैन करुच्ची आर्टिकल 48 व्हिच इज नॉट स्पेशली मेंशन्ड इन आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 19 कोटा मेंशन कि नहीं कहतु आर्टिकल 19 रे कोटा नहीं ना फ्रीडम टू मूव फ्रीली कोटा मेंशन कि नहीं फ्रीडम टू मूव फ्रीली ऑन व्हॉम डज द कॉन्स्टिट्यूशन कन्फर स्पेशल रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द एनफोर्समेंट ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ये जो फंडामेंटल राइट को एनफोर्समेंट करि परिबो किए कर परिबो किए कर परिबो एटा इजी क्वेश्चन समस्त कर परिबे सुप्रीम कोर्ट कर परिबो किए कर परिबो सुप्रीम कोर्ट टू एक्वायर सिटीजनशिप बाय registration a person must have been resident in India for dash immediately before making an application जड़े लोक चाहूँगी जे भारतर सिटीजनशिप रजिस्ट्रेशन द्वारा पाइबापा तो जितेबाला से एप्लिकेशन दब से एप्लिकेशन दबा पूर्वर से भारत में केते वर्ष रहिबाकु बाध्य केते वर्ष रहिले जाइए से एप्लिकेशन दे पार आउ रजिस्ट्रेशन द्वारा भारतर सिटीजनशिप पाई पार कहतु केते वर्ष ना 7 वर्ष केते वर्ष 7 वर्ष एटा इंपोर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा रे रिपीटेडली पढ़ुची व्हिच इज नॉट करेक्टली मैच एंक भितर कोटा मैच करू नाही कहतु एंक भितर कोटा मैच करू नाही कोटा ना आर्टिकल 17 एबोलिशन ऑफ टाइटल टा मैच करू नाही आर्टिकल 17 एबोलिशन ऑफ टाइटल मैच करू नाही ताले आर्टिकल 17 टा कोन आर्टिकल 17 कोन ना एबोलिश अनटचेबिलिटी abolish untouchability which is not a fundamental right as per the Indian Constitution Indian Constitution अनुसार कोटा गोटे आंक भितर फंडामेंटल राइट नुह कोटा नुह कहतु कोटा नुह ना राइट टू इनफॉरमेशन यही आंसर टाइम टी आपण मैंने चेक करिए मो पाखे राइट टू इनफॉरमेशन ही थिला तो जो राइट टू इनफॉरमेशन टा अच्छी यहाँ हूँ आर्टिकल टाक मन रखी दिंतु ये हूँ आर्टिकल 19(1) आउ ए यार आर्टिकल राइट टू इनफॉरमेशन आर्टिकल केते ना आर्टिकल 19(1) आउ ए मन रखा अंडर व्हिच आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आर द कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स ग्रांटेड कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स आर्टिकल केते अच्छी आर्टिकल 29 and 30 which articles describe about the person voluntarily acquiring citizenship of a foreign state not to be citizen कहतु voluntarily acquire citizenship को आर्टिकल अच्छी को आर्टिकल describe करूची यार क्वेश्चन डायरेक्ट माने होची voluntarily acquiring citizenship आर्टिकल केते आर्टिकल 9 केते आर्टिकल 9 गांधीयन इकोनॉमी एम्फासिस ऑन गांधीयन इकोनॉमी कहा ऊपर एम्फासिस कहा ऊपर अच्छी ह्यूमैनिटेरियन एंड कल्चरल वैल्यूज कहा ऊपर अच्छी ह्यूमैनिटेरियन एंड कल्चरल वैल्यूज ऊपर व्हिच आर्टिकल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन स्टिपुलेट्स दैट डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी शाल नॉट बी एनफोर्सेबल बाय एनी कोर्ट जो डीपीएसपी टा एनफोर्स हो पार ना कौन सी कोर्ट द्वारा भी को आर्टिकल ये मेंशन होगी अच्छी को आर्टिकल मेंशन होगी कहतु को आर्टिकल ना आर्टिकल 37 रे को आर्टिकल 37 रे तो आज आम पाखे पॉलिटीर एतिकी क्वेश्चन थिला आशा करुच्ची आपण मानक सेशन भल लगी जदि आपण मानक सेशन भल लगी तो लाइक आउ शेयर निश्चित भाव में करूँ तो चलतु सेशन को एटी रखा जय जगन्नाथ।